सफेद शर्ट थी, तुम सीढ़ियों में बैठे थे, मैं जब क्लास से निकली थी मुस्कुराते हुए। हमारी पहली मुलाकात याद है ना तुम्हें, इशारे करते थे तुम मुझको आते जाते हुए। तमाम रात वो आंखें न भूलती थी मुझे कि जिनमें मेरे लिए इज्जत और वकार दिखे। मुझे ये दुनिया बयाबान थी मगर एक दिन तुम एक बार दिखे और बेशुमार दिखे। मुझे ये डर था कि तुम भी कहीं वही तो नहीं जो जिस्म पर ही तमन्ना के दाग छोड़ते हैं। खुदा का शुक्र कि तुम उनसे मुख्तलिफ निकले जो फूल तोड़ के गुस्से में बाग छोड़ते हैं। ज्यादा वक्त न गुजरा था इस ताल्लुक को कि उसके बाद वो लम्हा करीं करीं आया। ज्यादा वक्त न गुजरा था इस ताल्लुक को कि उसके बाद वो लम्हा करीं करीं आया। छुआ था तुमने मुझे और मुझे मोहब्बत पर यकीन आया था, लेकिन कभी नहीं आया। फिर उसके बाद मेरा नशा सकूत गया, मैं कश्मकश में थी, तुम मेरे कौन लगते हो। मैं अमृता तो मैं सोचूं तो मेरे साहिर हो, मैं फारिहा तो मैं देखूं तो जौन लगते हो। हम एक साथ रहे और हमें पता न चला, ताल्लुकात की हद बंदियां भी होती हैं। मोहब्बतों के सफर में जो रास्ते हैं वहीं हवस की समत में पगडंडियां भी होती हैं। तुम्हारे वास्ते जो मेरे दिल में है हाफी, तुम्हें मैं काश ये सब कुछ कभी बता पाती। और अब मजीद न मिलने की कोई वजह नहीं, बस अपनी माँ से मैं आंखें नहीं मिला पाती। हम मिलेंगे कहीं अजनबी शहर की ख्वाब होती हुई शाहराहों पे और शाहराहों पे फैली हुई धूप में। हम मिलेंगे कहीं खाक होती हुई शाहराहों पे और शाहराहों पे फैली हुई धूप में। एक दिन हम कहीं साथ होंगे, वक्त की आंधियों से अटी सातों पर से मट्टी हटाते हुए, एक ही जैसे आंसू बहाते हुए। हम मिलेंगे घने जंगलों की हरी घास पर और किसी शाख नाजुक पे पड़ते हुए बोझ की दास्तानों में खो जाएंगे। हम सनोबर के पेड़ों के नौकीले पत्तों से सदियों से सोए हुए देवताओं की आंखें चबो जाएंगे। हम मिलेंगे कहीं बर्फ के बाजू में घिरे पर्वतों पर, बांझ कब्रों में लेटे हुए कोह पैमाओं की याद में नज्म कहते हुए, जो पहाड़ों की औलाद थे और उन्हें वक्त आने पे माँ बाप ने अपनी आगोश में ले लिया। हम मिलेंगे शाह सुलेमान के उर्स में, हौज की सीढ़ियों पर वुजू करने वालों के शफाफ चेहरों के आगे। हम मिलेंगे कहीं शाह सुलेमान के उर्स में, हौज की सीढ़ियों पर वुजू करने वालों के शफाफ चेहरों के आगे। संगे मरमर से आरास्ता फर्श पर पैर रखते हुए, आह भरते हुए और दरख्तों को मन्नत के धागों से आज़ाद करते हुए हम मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं नारमैंडी के साहिल पे आते हुए, अपने गुम गश्ता रस्तों की खाके सफ़र से हटी वर्दियों के निशान देकर। हम मिलेंगे कहीं नारमैंडी के साहिल पे, अपने गुम गश्ता रस्तों की खाके सफ़र से हटी वर्दियों के निशान देखकर। मराकज से पलटे हुए एक जर्नैल की आखिरी बात पर मुस्कुराते हुए, मराकज से पलटे हुए एक जर्नैल की आखिरी बात पर मुस्कुराते हुए, एक जहां जंग की चोट खाते हुए। हम मिलेंगे कहीं रूस की दाश्ताओं की झूठी कहानी पे आंखों में हैरत सजाए हुए, शाम लिबनान बैरूत की नरगसी चश्मूरों की आमद के नौहों पे हंसते हुए, खूनी कजियों से मफलूज अल्बानिया के पहाड़ी इलाकों में मेहमान बनकर मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं एक मुर्दा ज़माने की खुश रंग तहजीब में जज्ब होने के इम्कान में, एक पुरानी इमारत के पहलू में उजड़े हुए लान में, और अपने असीरों की राह देखते 5 सदियों से वीरान जिंदान में। हम मिलेंगे तमन्नाओं की छतरियों के तले। हम मिलेंगे तमन्नाओं की छतरियों के तले, ख्वाहिशों की हवाओं के बेबाक बोसों से छलनी बदन सौंपने के लिए रास्तों को। हम मिलेंगे ज़मीन से नमूदार होते हुए 8वें बर्रे आज़म में, उड़ते हुए कालीन पर। हम मिलेंगे किसी बार में, अपनी बकाया बची उम्र की पायमाली के जाम हाथ में लेंगे और एक ही घूंट में हम यह सयाल अंदर उतारेंगे और होश आने तलक गीत गाएंगे, बचपन के किस्से सुनाता हुआ गीत जो आज भी हमको अजबर है। बेड़ी व बेड़ी तू ठिलदी त पइए, पते पार क्या है पते पार। बेड़ी व बेड़ी तू ठिलदी त पइए, पते पार।
बेड़ी वे बेड़ी तू खिलदी तो पईए पते पार क्या है, पते पार क्या है। बेड़ी वे बेड़ी तू खिलदी तो पईए पते पार क्या है, पते पार क्या है। हम मिलेंगे कहीं बाग में, गांव में, धूप में, छाँव में, रेत में, दश्त में, शहर में, मस्जिदों में, कलीसों में, मंदिर में, मेहराब में, चर्च में, मूसलाधार बारिश में, बाजार में, ख्वाब में, आग में, गहरे पानी में, गलियों में, जंगल में और आसमानों में, कौनों मकान से परे गैर आबाद सैयाराए आरज़ू में, सदियों से खाली पड़ी बेंच पर, जहां मौत भी हमसे दस्तो गरेबान होगी तो बस एक दो दिन की मेहमान हो। तेरे साथ गुजरे दिनों की कोई एक धुंधली सी तस्वीर जब भी कभी सामने आएगी तो हमें एक दुआ थामने आएगी। बुढ़ापे की गहराइयों में उतरते हुए तेरी बेलौस बाहों के घेरे नहीं भूल पाएंगे हम। हमको तेरे तवस्सुत से हंसते हुए जो मिले थे वो चेहरे नहीं भूल पाएंगे हम। तेरे पहलू में लेटे हूँ का अजब कर्ब है, जो तुझे रात भर अपनी वीरान आंखों से तकते थे और तेरे शादाब शानों पे सर रख के मरने की ख्वाहिश में जीते रहे। पर तेरे लम्स का उनको कोई इशारा मुयस्सर नहीं था, मगर इस जहां का कोई एक हिस्सा उन्हें तेरे बिस्तर से बेहतर नहीं था। और मोहब्बत को इस सबसे कोई इलाका नहीं। एक दुख तो बहरहाल हम अपने सीनों में लेकर मरेंगे कि हमने मोहब्बत के दावे किए, तेरे माथे पे संदूर टाँका नहीं। इससे क्या फ़र्क पड़ता है हम दूर हैं तुझसे या पास हैं। हम कोई आदमी तो नहीं, हम तो एहसास हैं। जो इससे क्या फ़र्क पड़ता है हम दूर हैं तुझसे या पास हैं। हम कोई आदमी तो नहीं, हम तो एहसास हैं। जो रहे तो हमेशा रहेंगे और गए तो कभी मुड़ के वापस नहीं आए। मेरे ज़ख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मेरे ज़ख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मैं तन्हा पेड़ हूँ जंगल का, मेरे पत्ते झड़ते जाते हैं। मेरे ज़ख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कब की हूँ, एक तेरी कब हूँ, सबकी हूँ। मैं कोयल हूँ सहराओं की, मुझे ताब नहीं है छाँव की। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कब की हूँ, एक तेरी कब हूँ, सबकी हूँ। मैं कोयल हूँ सहराओं की, मुझे ताब नहीं है छाँव की। एक दलदल है तेरे यादों की, मेरे पैर उखड़ते जाते हैं। मेरे ज़ख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मैं किस पिंजरे की चिड़िया थी, मैं किस बच्चे की गुड़िया थी। मुझे चूमने वाले कहाँ गए, मुझे खेलने वाले कहाँ गए। मेरे झुमके गिरवी मत रखना, मेरे कंगन तोड़ न देना। मैं बंजर होती जाती हूँ, कहीं दरिया मोड़ न देना। मेरे झुमके गिरवी मत रखना, मेरे कंगन तोड़ न देना। मैं बंजर होती जाती हूँ, कहीं दरिया मोड़ न देना। कभी मिलना इस पर सोचेंगे, हम क्या मंजिल पर पहुँचेंगे, रास्ते में ही लड़ते जाते हैं। मेरे ज़ख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते हैं। बहुत शुक्रिया। तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं ज़ख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियाँ भर भर के नमक लाई थी। तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं ज़ख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियाँ भर भर के नमक लाई थी। और ही तरह की आँखें थी तेरे चेहरे पर, तू किसी और सितारे से चमक लाई थी। तेरी आवाज़ ही सब कुछ थी मुझे मौन से जहाँ, क्या करूँ मैं कि तू बोली ही बहुत कम मुझसे। तेरी चुप से ही ये महसूस किया था मैंने, जीत जाएगा किसी रोज़ तेरा गम मुझसे। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक़ मुझे खाता था मगर तू चुप थी। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक़ खाता था मगर तू चुप थी। वही अंजाम था जो इश्क का आगाज़ से है, तुझको पाया भी नहीं था कि तुझे खोना था। चली आती है यही रस्म कई सदियों से, यही होता है यही होगा यही होना था। पूछता रहता था तुझसे कि बता क्या दुख है, और मेरी आंख में आंसू भी नहीं होते थे। मैंने अंदाज़े लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू भी नहीं होते थे। जिसका डर था मैंने अंदाज़े लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू ही नहीं होते थे।
جس کا ڈر تھا مجھے معلوم پڑا لوگوں سے، پھر وہ خوش بخت پلٹ آیا تیری دنیا میں، جس کے جانے پہ مجھے تو نے جگہ دی دل میں۔ میری قسمت میں ہی جب خالی جگہ لکھی تھی، تجھ سے شکوہ بھی اگر کرتا تو کیسے کرتا۔ میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے، میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے۔ تجھ سے شکوہ بھی اگر کرتا تو کیسے کرتا۔ میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے، میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے، میں وہ گھر تھا جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے یاد نہیں کرتا۔ میں وہ گھر تھا جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے یاد نہیں کرتا کوئی۔ خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے۔ خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے۔ کون سے غم نے تجھے چاٹ لیا اندر سے، آج کل پھر سے تو چپ رہتی ہے، سب ٹھیک تو ہے۔ ایک نظم ہے، ایک سہیلی کی نصیحت۔ تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، جسے اپنے ویران گھر کو سجانا تھا اور ایک شاعر کے لفظوں کو سچ مان کر اس کی پوجا میں دن کاٹنے تھے۔ تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، جسے اپنے ویران گھر کو سجانا تھا اور ایک شاعر کے لفظوں کو سچ مان کر اس کی پوجا میں دن کاٹنے تھے۔ تم سے پہلے بھی ایسا ہی خواب جھوٹی تسلی میں جان دے چکا ہے، تمہیں بھی وہ ایک دن کہے گا کہ وہ تم سے پہلے کسی کو زبان دے چکا ہے۔ وہ تو شاعر ہے، وہ تو شاعر ہے اور صاف ظاہر ہے شاعر، ہوا کی ہتھیلی پہ لکھی ہوئی وہ پہیلی ہے جس نے ابد اور ازل کے دریچوں کو الجھا دیا ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر تمنا کے صحرا میں رم کرنے والا ہرن ہے، شوبدہ ساز صبحوں کی پہلی کرن ہے، ادب گاہ الفت کا معمار ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر کو بس فکر لوح و قلم ہے، اس سے کوئی دکھ ہے کسی کا نہ غم ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر کو کیا خوف مرنے سے، شاعر تو خود شاہ سوار اجل ہے، اسے کس طرح ٹال سکتا ہے کوئی کہ وہ تو اٹل ہے۔ میں اسے جانتی ہوں، وہ سمندر کی وہ لہر ہے جو کنارے سے واپس پلٹتے ہوئے میری کھردری ایڑیوں پر لگی ریت بھی اور مجھے بھی بہا لے گیا۔ وہ میرے جنگلوں کے درختوں پہ بیٹھی ہوئی شہد کی مکھیاں بھی اڑا لے گیا۔ اس نے میرے بدن کو چھوا اور میری ہڈیوں سے وہ نظمیں کشیدیں جنہیں پڑھ کے میں کانپ اٹھتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ یہ مسئلہ دل بری کا نہیں۔ خدا کی قسم کھا کے کہتی ہوں، وہ جو بھی کہتا رہے وہ کسی کا نہیں۔ سہیلی میری بات مانو، تم اسے جانتی ہی نہیں، وہ خدائے سپاہ سخن ہے اور تم ایک پتھر پہ ناخن سے لکھی ہوئی اسی کی ہی ایک نظم ہو۔ میں آئینوں سے گریز کرتے ہوئے پہاڑوں کی کوکھ میں سانس لینے والی اداس جھیلوں میں اپنے چہرے کا عکس دیکھوں تو سوچتا ہوں کہ مجھ میں ایسا بھی کیا ہے مریم۔ میں آئینوں سے گریز کرتے ہوئے پہاڑوں کی کوکھ میں سانس لینے والی اداس جھیلوں میں اپنے چہرے کا عکس دیکھوں تو سوچتا ہوں کہ مجھ میں ایسا بھی کیا ہے مریم۔ تمہاری بے ساختہ محبت زمین پہ پھیلے ہوئے سمندر کی وسعتوں سے بھی ماورا ہے، محبتوں کے سمندروں میں بس ایک بحیرہ ہجر ہے جو برا ہے مریم۔ خلا نوردوں کو جو ستارے معاوضے میں ملے تھے وہ ان کی روشنی میں یہ سوچتے ہیں کہ وقت ہی تو خدا ہے مریم، اور اس تعلق کی گٹھڑیوں میں رکی ہوئی ساعتوں سے ہٹ کر میرے لیے اور کیا ہے مریم۔ ابھی بہت وقت ہے کہ ہم وقت دیں ذرا ایک دوسرے کو، مگر ہم ایک ساتھ رہ کے بھی خوش نہ رہ سکیں تو معاف کرنا کہ میں نے بچپن ہی دکھ کی دہلیز پر گزارا۔ میں ان چراغوں کا دکھ ہوں جن کی لبیں شب انتظار میں بجھ گئیں، میں ان چراغوں کا دکھ ہوں جن کی لبیں شب انتظار میں بجھ گئیں، مگر ان سے اٹھنے والا دھواں زمان و مکان میں پھیلا ہوا ہے اب تک۔ میں کوہ ساروں اور ان کے جسموں سے بہنے والی ان آب شاروں کا دکھ ہوں جن کو زمین کی گالوں پہ رینگتے رینگتے زمانے گزر گئے ہیں۔
जो लोग दिल से उतर गए हैं, किताबें आंखों पर रख के सोए थे मर गए हैं, मैं उनका दुख हूँ जो जिस्म खुद लज्जती से उकता के आइनों की तसल्लियों में पले बढ़े हैं, मैं उनका दुख हूँ। मैं घर से भागे हूँ का दुख हूँ, मैं रात जागे हूँ का दुख हूँ, मैं साहिलों से बंधी हुई कश्तियों का दुख हूँ, मैं लापता लड़कियों का दुख हूँ, खुली हुई खिड़कियों का दुख हूँ, बंधी हुई कश्तियों का दुख हूँ, जो खुल के बरसी नहीं है मैं उस घटा का दुख हूँ, ज़मीं का दुख हूँ, खुदा का दुख हूँ, बला का दुख हूँ। जो खुल के बरसी नहीं है मैं उस घटा का दुख हूँ, ज़मीं का दुख हूँ, खुदा का दुख हूँ, बला का दुख हूँ। जो शाख सावन में फूटती है वो शाख तुम हो, जो पींग बारिश के बाद बन बन के टूटती है वो पींग तुम हो। तुम्हारे होंठों से सातूने समातों का सबक लिया है, तुम्हारी ही साके संदली से समंदरों ने नमक लिया है। तुम्हारा मेरा मुआमला ही जुदा है मरियम, तुम्हें तो सब कुछ पता है। सुबह रोशन थी और गर्मियों के थका देने वाले दिनों में सारी दुनिया से आज़ाद हम मछलियों की तरह मैली नहरों में गोते लगाते, अपने चेहरे पे कीचड़ लगाकर डराते थे एक दूसरे को, अपने चेहरे पे कीचड़ लगाकर डराते थे एक दूसरे को। किनारों पे बैठे हुए हमने जो अहद एक दूसरे से लिए थे, उसके धुंधले से नक्शे आज भी मेरे दिल पर कहीं नक्श हैं। खुदा रोज़ सूरज को तैयार करके हमारी तरफ भेजता था और हम साया कुफ्र में एक दूजे के चेहरे की ताबिंदगी की दुआ मांगते थे। उसका चेहरा कभी मेरी आंखों से ओझल नहीं हो सका। उसका चेहरा अगर मेरी आंखों से हटता तो मैं कायनातों में फैले हुए उन मज़ाहिर की तफ़हीम नज़मों में करता कि जिस पर बज़िद हैं ये बीमार, जिनको खुद अपनी तमन्नाओं की आत्माओं ने इतना डराया कि इनको हवस के कफस में मोहब्बत की किरणों ने छूने की कोशिश भी की तो ये उससे परे हो गए। इनके बस में नहीं कि ये महसूस करते एक मोहब्बत भरे हाथ का लम्स, जिससे इनकार कर कर के इनके बदन खुरदरे हो गए। एक दिन जो खुदा और मोहब्बत की एक किस्त को अगले दिन पर नहीं टाल सकते, खुदा और मोहब्बत पे राय ज़नी करते थकते नहीं, और इस पर भी ये चाहते हैं कि मैं इनकी मर्ज़ी की नज़में कहूँ जिनमें इनकी तशफ़ी का सामान हो, आदमी पढ़ के हैरान हो। और इस पर भी ये चाहते हैं कि मैं इनकी मर्ज़ी की नज़में कहूँ जिनमें इनकी तशफ़ी का सामान हो, आदमी पढ़ के हैरान हो। जिसको ये इल्म कहते हैं उस इल्म की बात हो। फ़लसफ़ा, दीन, तारीख़, साइंस, समाज, अक़ीदा, ज़बानें, मुआशी मसावात, इंसान के रंग व आदात व अतवार, ईजाद, तकलीद, अमन, इंतशार, लैनन की अज़मत के किस्से, फितरी बलाओं से और देवताओं से जंग, सुलहनामा लिए तेज़ रफ्तार घोड़ों पे सहमे सिपाही, नज़रिया समावात में कांट ने क्या कहा और उसके जुराबों के फीतों की डिबिया, कीमिया के ख़जानों का मुंह खोलने वाला बाबल कौन था जिसने पारे को पत्थर में ढाला, और हर्षल की आंखें जो बस आसमानों पे रहती, क्या वो इंग्लैंड का मौसम नहीं? समंदर की तस्खीर और अटलांटिक पे आबादियाँ, मछलियाँ कश्तियों जैसी क्यों हैं? और राफेल के हाथ पर मट्टी कैसे लगी? ये सवाल और ये सारी बातें मेरे किस काम की? पिछले 10 साल से उसकी आवाज़ तक मैं नहीं सुन सका। ये सवाल और ये सारी बातें मेरे किस काम की? पिछले 10 साल से उसकी आवाज़ तक मैं नहीं सुन सका। और ये पूछते हैं कि हेगल के नज़दीक तारीख़ क्या है? मोहब्बत खुद अपने लिए जिस्म चुनती है और जाल बुनती है उनके लिए जो ये आग अपने सीनों में भरने को तैयार हों, घुट के जीने से बेदार हों। मोहब्बत खुद अपने लिए जिस्म चुनती है और जाल बुनती है उनके लिए जो ये आग अपने सीनों में भरने को तैयार हों, घुट के जीने से बेदार हों। मोहब्बत कभी एक से या कभी 101 लोगों से होने का ऐलान एक साथ करती है। इसमें कहीं उम्र की जिन्स की कोई कदर नहीं। मोहब्बत किसी बेंच पर एक मर्द और औरत में खाई हुई एक अधूरी कसम है। मोहब्बत में मर जाना मरना नहीं, मोहब्बत तो खुद देवताओं का पुनर्जन्म है। मोहब्बत किसी राहिबा की कलाई से उतरी हुई चूड़ियों की खनक है। मोहब्बत किसी एक मुर्दा सितारे को खैरात में मिलने वाली चमक है। मोहब्बत पे शक तो खुद अपनी ही हस्ती पे शक है।
मोहब्बत तो महबूब के कद्दो कामत से जन्मी हुई वो अलामत है और तेज़ बारिश में सहमे हुए हाथियों पर बड़ी छतरियों की तरह है मोहब्बत। सर्द मुल्कों में वापस पलटते हुए अपने ज़ख्मी परों से खला में लहू की लकीरें बनाती हुई कूंज है, मूंज है और दिल की ज़मीनों को सैराब करती हुई नहर है, कहर है, ज़हर है जो रगों में। बहुत शुक्रिया। मोहब्बत तो महबूब के कद्दो कामत से जन्मी हुई वो अलामत है और तेज़ बारिश में सहमे हुई हाथियों पर बड़ी छतरियों की तरह है मोहब्बत। सर्द मुल्कों में वापस पलटते हुए अपने ज़ख्मी परों से खला में लहू की लकीरें बनाती हुई कूंज है, मूंज है और दिल की ज़मीनों को सैराब करती हुई नहर है, कहर है, ज़हर है जो रगों में उतर कर बदन को उदासी के उस शहर में मार कर खैराबाद कहती है जो कैलविनों ने बस ज़हन में ही तसव्वुर किया था। मस्जिदों में सिपारों को सीनों में महफूज करते हुए बच्चियों को खुदा से डराते हुए मौलवी का मकर है मोहब्बत। कलीसाओं में रूसी अखरोट की लकड़ियों से बनी कुर्सियों पर बुजुर्गों की आंखों में मरने का डर है मोहब्बत। मोहब्बत ज़हीनों पे खुलती है, इसको गबी कुंद जहनों से कोई इलाका नहीं। मोहब्बत को क्या कोई अपना है या गैर है, इसमें आदमी सब कुछ लुटा के भी कहता है। एक इशारे से दीवार दिल की दरारों में तूने जो रोशन किए थे चिराग, उनके बुझने का दुख एक जैसा है दोनों तरफ। आज भी याद है दूर से तेरी आवाज़ कानों में पड़ती तो कुछ भी सुनाई ना देता। काश तू अपने जिंदा से मुझको रिहाई ना देता। कौन बीते हुए ख्वाब पर खाक डाले, कौन इतनी गलत फहमियों का अजाला करे। किससे पूछें वफा और वफा में बनाए हुए बेतकल्लुफ़ ताल्लुक़ की उम्रें अगर मुख्तसर हैं तो क्यों हैं। कौन भूले अमावस की रातों सी जुल्फ़ों की रहनाइयाँ, कौन दिल से हयादार याद आँखों की यादें मिटा दे। दोस्त किसको मफ़र है यहाँ बेयकीनी के सैले बला से। दोस्त कश्ती संभाली नहीं जा रही अब तेरे नाखुदा से। मैंने तेरी रफ़ाकत में जितनी गुजारी, मेरे साथ तेरे दिलासे की बरसात और तेरे बोले हुए लफ्ज़ की हर तसल्ली हमेशा रही है। मैंने तारीक राहदारियों में कभी तेरी आँखों की किरणों की बेफैज़गी का गिला कर लिया। मोनसे जान ऐसा भी क्या कर लिया, गम तो मोनसे जान ऐसा भी क्या कर लिया। गम तो तब था कि मैं तेरे जाने का गम भी न करता। मेरे दिन मेरी रातें तेरे सामने हैं, बता हाथ कब थामे।